नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक ठाकुर एस्लीपियस वेलनेस का डिस्ट्रीब्यूटर हिमाचल प्रदेश से। आज हम फिर से एक ज़बरदस्त रिजल्ट आपके सामने लेके आए हैं रामपुर शहर से। तो रामपुर शहर में हमें क्या रिजल्ट मिला, चलिए उन्हीं से बात करते हैं कि उनको क्या प्रॉब्लम थी और आज उनको क्या रिलीफ मिला है, क्या रिजल्ट मिला है। नमस्कार मैम। नमस्कार सर। मैम पहले तो बताइए कि आपका नाम क्या हुआ। सीमा ठाकुर। मैम रामपुर के ही हो आप? हाँ जी, बेसिकली एक्चुअली मैम का यहाँ खुद अपना शॉप है, आज मैम के शॉप में ही मिलना हो रहा है। तो मैम से आज मैम मिला था, आज से लगभग 7-8 महीने पहले। मैम 7-8 महीने हो चुके हैं आपसे मिलके। तो मैम आपको क्या क्या दिक्कत थी, क्या प्रॉब्लम थी आपको? सर मुझे गायनी प्रॉब्लम थी और सांस की प्रॉब्लम थी। काफी टाइम से मेरे को गैस्ट्रिक की काफी गोलियां खानी पड़ती थी। बिल्कुल मैम। एक्चुअली मैम ने मुझसे शेयर किया था कि गैस्ट्रिक इनकी जो दिक्कत थी वो इतनी ज़्यादा थी। इनके बगल में यहाँ पे केमिस्ट की शॉप है, मतलब एवरी वीक आई थिंक 2-3 बार आप यहाँ से वीक का मैं 2-3 बार लेते थे आप गैस्ट्रिक के लिए। गैस्ट्रिक के लिए। तो इसी बीच मैम की मुझसे बात हुई, मैंने मैम को अपने एस्लीपियस के प्रोडक्ट सजेस्ट किए। हमने जो मैम को दिया एक्चुअली एस्लीपियस का, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। एक मैम को हमने दिया था एस्लीपियस वेलनेस का इम्यूनोडॉक, आप जानते हैं जो इम्यूनिटी बूस्टर एक्चुअली। और साथ में हमने दिया था गायनोडॉक, जो मैम बता रहे गायनिक प्रॉब्लम के लिए। इसके साथ में मैम ने यूज़ किया था एस्लीपियस वेलनेस का थंडर ब्लास्ट, जो एंटीबायोटिक के तौर पे लिया था मैम ने। और साथ में मैम एक आपको हमने क्लोरोडॉक दिया था, शायद क्लोरोडॉक आपने यूज़ किया। और इसके साथ में मैम ने पंचतुलसी यूज़ किया था। अच्छा मैम, ये प्रोडक्ट आपने कितने टाइम यूज़ किया? सर मैंने 2 महीने का कोर्स लिया था। 2 मंथ आपने यूज़ किया 2 मंथ मैम? का कंप्लीट कोर्स लिया मैंने। और उसके बाद तब से लेकर मैंने आज तक कोई भी दवाइयाँ नहीं ली। और आई थिंक मैम आपको 4-5 महीने जब से खा के हो चुके हैं लगभग। और मैंने अभी कुछ भी दवाइयाँ यूज नहीं की। मेरे को जो प्रॉब्लम थी सारी ठीक हो गई। मैम का एक्चुअली गायनिक में लोकेरिया प्रॉब्लम था, वाई डिस्चार्ज की दिक्कत थी। मैम आज वो दिक्कत आपको लगता है? ठीक है सर, मैंने काफी ट्रीटमेंट किया, शिमला से भी किया। गैस्ट्रिक की कोई दिक्कत आज हो? नहीं सर, कुछ सांस फूलती हो आज की डेट में? कुछ नहीं उसके सर, बाद मैं ठीक हूँ, पैदल काफी चलती हूँ अब। बिल्कुल। तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि हमारे जो एस्लीपियस के प्रोडक्ट है एक्चुअली मैं बताऊँ, ये बिल्कुल एक तरह से चमत्कारिक है। हम बोलते हैं कि एस्लीपियस है जहाँ चमत्कार है वहाँ, और ये चमत्कार आप आए दिन देख रहे हो हिमाचल प्रदेश में। तो मैं चाहूँगा कि ऐसी बहुत सारी हमारी माताएं बहनें जिनको कोई ना कोई गायनिक प्रॉब्लम है एक्चुअली, जिनको मैं बताऊँ आज हर तीसरी लड़की जो पीसीओडी या पीसीओएस की प्रॉब्लम से जूझ रही है, अगर ऐसी कोई दिक्कत आपको, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप डायरेक्ट मैम से कांटेक्ट करें। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम अगर आपको हमसे बताने में हेजिटेशन हो रही है तो आप मैम को बेझिझक बताएं। मैम अगर आप अपना कांटेक्ट नंबर शेयर करें ताकि लोग आपसे कांटेक्ट कर सके जिनको ये दिक्कत प्रॉब्लम है। हाँ जी, मेरा कांटेक्ट नंबर 8580822214। आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल, आप बेझिझक मैम से पूछ सकते हैं अगर आपको इस तरह की कोई दिक्कत हो। और बाकी मैं एक चीज़ जानता हूँ कि आज हर घर में कोई ना कोई समस्या, कोई ना कोई प्रॉब्लम है। आज हिंदुस्तान में एस्लीपियस ने लाखों लोगों के घरों में खुशियाँ दी है। और दोस्तों पिछले 2-2.25 साल से हिमाचल में जब से हमने मुहिम छेड़ी है तो पिछले 2-2.25 साल में आज हिमाचल में सैकड़ों परिवार जहाँ पे खुशी आई है, जहाँ पे लोग प्रॉब्लम थे, दिक्कत में थे, आज उनके घरों में खुशी आई है। इसी तरह की अगर कोई दिक्कत समस्या आपके घर में हो, परिवार में हो, तो आप बेझिझक हमसे संपर्क करें। और अधिक और रिजल्ट देखने के लिए आप हिमाचल के रिजल्ट देखने के लिए AWPL ऑफिशियल हिमाचल में विजिट करें। आपको हर तरह की समस्या का रिजल्ट वहाँ देखने को मिल जाएगा। तो चलिए, थैंक यू, मिलते हैं इसी तरह की रिजल्ट के साथ। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।